जनरली जब भी हम कार को ड्राइव करते हैं तो हमें अलग अलग अनवांटेड नॉइस सुनाई देती है कार के अंदर। अब ऐसा क्यों होता है? इसका दो रीजन है। या तो आपकी कार काफी ज्यादा किलोमीटर चल चुकी है, या फिर हो सकता है आपकी कार में कोई प्रॉब्लम ही ना हो, जिसपे आप ड्राइव कर रहे हैं रोड उसमें प्रॉब्लम हो। सो यहाँ पर यही हो रहा है। जैसे मैं कार को ड्राइव करता हूँ तो मेरे साथ भी यही दिक्कत आती है कि जब भी मैं कार को इस तरीके की रोड पे ड्राइव करता हूँ तो वहां पर मुझे अनवांटेड कार के अंदर से नॉइस सुनाई देती है। तो उसका सबसे अच्छा सॉल्यूशन यह है कि आप कोशिश करें कि अपनी कार को बहुत ही आराम से इस तरीके की रोड पर ड्राइव करें, क्योंकि इससे क्या होगा कि आगे आपको लॉन्ग टर्म दिक्कत नहीं आएगी और ये जितनी भी अनवांटेड नॉइस है सिर्फ इसी रोड पर रहेगी। उसके बाद आप जैसे ही प्लेन रोड पर आएंगे तो वापस से ये जितनी भी नॉइस है वो हट जाएगी और आप आराम से स्मूथली कार को ड्राइव कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।